Now we are presenting iPhone 13 Ultra Max Pro Mini। जी हाँ, नाम बहुत लंबा है लेकिन हमेशा की तरह प्राइस है बहुत ज्यादा कम। हमने इस बात का पूरा ध्यान रखा कि लोग आईफोन खरीदने के लिए अपनी किडनी बेच देते हैं, लेकिन इस बार ऐसा कुछ नहीं हुआ क्योंकि ये आईफोन है सिर्फ 20 लाख रुपीस। जी हाँ, जिसके लिए आपको किडनियाँ नहीं, अपनी आँख, नाक, कान अपने आप को ही बेचना पड़ेगा। आपको दे रहे हैं इसके साथ एक स्पेशल USB केबल जो आपके डिवाइस को ओनली 1 मिनट में फुल चार्ज कर देगी। और हमने आपका सेहत का ध्यान रखते हुए इस केबल को इतना लंबा बनाया कि आप इससे रस्सी कूद भी कर सकते हो। और अगर आप ये दोनों चीज़ें एक साथ खरीदेंगे तो आपको ये थोड़ा सा सस्ता पड़ेगा, ओनली 25 लाख रुपीज़ प्लस 3 लाख डिलीवरी चार्ज। जी, और अगर आप इन दोनों को अलग अलग खरीदोगे तो हमें अलग अलग पैकिंग करनी पड़ेगी और हमारी ज़्यादा थैलियाँ यूज़ होंगी, तो ये आपको थोड़ा सा महंगा पड़ेगा, ओनली 40 लाख रुपीज़ मिलेगी। लेकिन अगर आप हमारे रेगुलर कस्टमर हो तो आपको मिलेगा फ़ोन ओनली 50 लाख रुपीज़। जी हाँ, क्योंकि आप हमारे रेगुलर कस्टमर हो। अगर हम आपको नहीं लूटेंगे तो किसे लूटेंगे।